दोस्तों देखो, मैंने गते से कमाल की कार बनाई है और आज मैं इसे पहली बार चलाने वाली हूँ। मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ इसे चलाने के लिए। वाह, सच में इस कार को चलाना बहुत मजेदार है। अरे सामने तो मेरा प्यारा सा कुत्ता और मेरी छोटी सी बिल्ली है। चलो इन्हें भी कार में बैठा लेते हैं। लो, मैंने दरवाजा खोल दिया है। जल्दी आओ, पहले तुम लोग कार में बैठो। ठीक है बिल्ली, तुम पहले बैठ जाओ, मैं बाद में बैठी हूँ। एमा, मैं कार में बैठ गया हूँ। जल्दी से दरवाजा बंद करो। ठीक है मेरे प्यारे कुत्ते, मैंने दरवाजा बंद कर दिया है। अब बताओ, क्या मैं कार स्टार्ट करूँ? हाँ स्टार्ट करो, लेकिन एमा धीरे चलाना, मुझे डर लग रहा है कहीं टक्कर ना हो जाए। चिंता मत करो मेरे प्यारे कुत्ते, आराम से बैठो, तुम्हें कुछ भी नहीं होगा।